Student, we have made two graphs, sine inverse x and cos inverse x. So we have made the restriction in case of sine inverse x minus pi by 2 to pi by 2. That is called principal value branch. The branch with the range minus pi by 2 to pi by 2, that will be called principal value branch. Okay, and in case of cos inverse ka graph banaya tha, cos inverse ke graph mein bhi apne kya kiya tha, usko bhi restrict kiya tha apne 0 se pi mein. So 0 se pi mein kya hoi, wohi principal value branch hoi. The branch with range 0, pi, that will be called principal value branch. So cos inverse ke liye aapki ye aagi, jaise domain ho gaya iska sine inverse ka minus 1 se 1. Ye dekhiyega bracket jabro dekhiyega square bracket hai, square bracket is representing to the closed interval. Okay? And this is also same in square bracket minus pi by 2 to pi by 2. What is the meaning of this? Means minus pi by 2 bhi involve ho raha hai aur pi by 2 bhi involve ho raha hai, uske beech ki value bhi involve honi hai usme. Okay, same in cos inverse, this is also again in square bracket, this is the domain minus 1, 1, as we have seen with the graph. Okay, and this is 0, pi, this is the range, means principal value branch nikali hai, toh isi se compare karke aapne nikali hai. Use aise tan inverse, iska domain hoga real numbers, you know very well real numbers, real number collection of all rational and rational numbers. Okay, and domain range will be minus pi by 2, comma pi by 2. This is the small bracket or this is representing the open interval. Okay, open interval means minus pi by 2 or pi by 2 ke beech ki value aayegi yahan pe. Minus pi by 2 or pi by 2 ke beech ki value, minus pi by 2 or pi by 2 involve nahi hoga isme. Okay, same cot inverse ka bhi aapka domain hai real numbers. Okay, and range hogi 0, pi. Again open interval को represent कर रहा है, small bracket है, 0 से pi means इसके बीच की value इसमें lie करेगी, 0 और pi involve नहीं करेगा इसके लिए. ऐसी second verse में क्या आपका real number है, real number में से minus 1 और minus 1 को छोड़ करके, ये minus mention किया है, means real number में से इन दोनों values को छोड़ करके, ठीक है, तो उसके domain होंगे सब. अब इसमें range क्या होगी, 0 से pi, बट उसमें पाई बाय 2 पे नहीं होगी, क्योंकि सेट पाई बाय 2 वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, उसके इसमें खत्म हो जाएगी, तो इसलिए पाई बाय 2 नहीं आएगा उसमें, क्या आएगा 0 से पाई. उसके बाद है कोसेक इनवर्स, कोसेक इनवर्स के लिए आपका है रियल नंबर, रियल नंबर में से फिर से माइनस 1 और 1 को रिमूव कर दिया है. ओके, मींस इन दोनों को छोड़ करके तो वैल्यू आएगी, ठीक है, तो उसके आपके ये निकालने हैं रेंज माइनस पाई बाय 2. ओके, स्क्वायर ब्रैकेट है, इन्वॉल्व होंगे इसके बीच की वैल्यू भी, बट 0 इन्वॉल्व नहीं करेगा इसमें, माइनस 0 रिप्रेजेंट किया है तो 0 रिप्रेजेंट नहीं, आई मीन मींस 0 इन्वॉल्व नहीं होगा इसमें. अब इसको समझने के लिए हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं. जैसे आपके पास सपोज कर लो ये कह रहा है इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच निकालिए sin इनवर्स 1/2, फाइंड प्रिंसिपल वैल्यू. प्रिंसिपल वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे हम इसकी, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसका बेस्ट मेथड है कि आप क्या कर लो, पहले लेट कर लो इसे, लेट y sin इनवर्स 1/2, गॉट इट. अब ये sin इनवर्स वाले टर्म को हम इधर लेकर के आ सकते हैं, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा sin y 1/2. अब आपके लिए यहां टेबल आपको लर्न होनी बहुत जरूरी है, तभी आप ये वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं कि आई किसकी वैल्यू है, 1/2 किसकी वैल्यू होती है, √3/2 किसकी वैल्यू होती है, 1/√2 किसकी वैल्यू होती है, 1 किसकी वैल्यू होती है, 2/√3 किसकी वैल्यू होती है. तो उसके लिए आपको 10th में ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल दे रखी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपने लर्न करना है. ओके, तो अब जैसे sin y है, sin y में ये आ रहा है इक्वल्स टू 1/2, तो sin में 1/2 जो वैल्यू होती है वो sin 30 की होती है, तो sin 30 को हम कैसे लिख सकते हैं, पाई बाय 6 लिख सकते हैं रेडियन में, जैसे आपने 11th क्लास में पढ़ा था, रेडियन में कन्वर्ट किया था मैं, 30 डिग्री को अगर कन्वर्ट करेंगे हम रेडियन में तो 180 से मल्टीप्लाई करके, ठीक है, जैसे आपका आ रहा है 30 डिग्री है, 30 डिग्री को पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ जाएगा, पाई बाय 6, ये बन गया sin y. अब आपका काम क्या है, अब आपका काम है यहां पे कि आपने देखना, चेक करना है कि जो प्रिंसिपल वैल्यू है आपके पास, जैसे ये माइनस पाई बाय 2 से पाई बाय 2 है जो रेंज है इसकी, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच यहां से निकलेगी इसकी, तो -90 से +90 तक हमारे पास क्या आ रहा है, 30 डिग्री आ रहा है, इसका मतलब इसमें लाई करता है, तो इसलिए आपकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्या आ जाएगी, y इक्वल्स टू पाई बाय 6 व्हिच बिलोंग्स टू -पाई बाय 2 कॉमा पाई बाय 2. इस तरीके से आप फाइंड आउट कर लेंगे.
ठीक है, तो ये जितने भी क्वेश्चंस निकलेंगे आपके इस टाइप के वो इसकी हेल्प से निकलेंगे, तो इसलिए दिस टेबल इज वेरी इंपॉर्टेंट। टू ग्राफ्स आई हैव मेंशन, टू आई हैव प्लॉटेड द टू ग्राफ्स, आई हैव मेंशन हाउ दीज आर वैल्यूज वी हैव गॉट। ओके, इन नेक्स्ट वीडियोस वी विल टेल अबाउट दीज वंस आल्सो, बट वी विल डू द एक्सरसाइज ओके इन दिस वीडियो ओके।